मैं नहीं आया था और बड़ी बेगैरत तरीके से मैं फ़ोन कट कर दिया था तुम्हारा। तो मैं नहीं चाहता, ये रिक्वेस्ट है कि आज मैं जब कॉल कर रहा हूँ तुम ना ऐसा कुछ करो भाई, ना बचाओ। और कोर्स मेरे में और तुम में बहुत फर्क है, राइट? मैं आपका नहीं हूँ और ऐसा आजकल तेरी आंखें कुछ बोलती नहीं, आजकल कोई राज तू खोलती नहीं, आजकल तुझे प्यार ये मुझसे नहीं मैं जानता हूँ, पर तू जानती नहीं। मैं हो गया तेरा हूँ, मैं हो गया तेरा हूँ, मैं आज भी उन कल की बातों पे जी भर के रोया हूँ। आजकल होती तुझसे बात नहीं, क्यों करना आजकल तू मेरे साथ नहीं, मत मरना आजकल मेरी औकात नहीं, तुझको देख लूं मैं आजकल कटती ये रात नहीं, आए वरना आज भी मेरा किस्सा तेरे पन्नों पे है ये पुराना, आज भी तेरा हिस्सा वही पड़ता है रोज ये दीवाना। मैं हो गया तेरा हूँ, मैं हो गया तेरा हूँ, मैं आज भी उन कल की बातों पे जी भर के रोया हूँ। तुम जाने ले लो सारी, खुद गर्जी ना करो, जज्बात भी समझो हमारे, मन मर्जी ना करो। क्या जानती है कितनी प्यारी है तू, मेरी आंखों में बसी सारी है तू, ना गिन सकूं जितनी दफा उतनी है यादों में, और तू जानती नहीं। मैं हो गया तेरा हूँ, मैं हो गया तेरा हूँ, मैं आज भी उन कल की बातों पे जी भर के रोया हूँ। मैं हो गया तेरा हूँ, मैं हो गया तेरा हूँ, मैं आज भी उन कल की बातों पे जी भर के रोया हूँ। और बताओ क्या तकलीफ हुई एकदम से? कोई तकलीफ नहीं हुई, एकदम से तकलीफ ये हुई कि तुम मूव ऑन क्यों नहीं करते? मैं क्या नहीं कर रहा? तुम मूव ऑन क्यों नहीं करते हो? मैं मूव ऑन क्यों नहीं कर रहा? मुझे तकलीफ है तुम्हारे फोकस पे तुम डालते हो। पता नहीं मैं मूव ऑन क्यों नहीं कर रहा है, मुझे भी नहीं पता। चलो आज पहले तुम सुनाओ